हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे। आपको देखना है और फॉलो करना। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड, आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में इस पर इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में साउंड को ऑन कर लेना। ऑन करने के बाद में आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन। तो आप यहाँ से रिंगटोन चेंज करेंगे, नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज कर लेंगे। आप यहाँ से जो भी अपना अपने हिसाब से सेट करेंगे और चेंज करेंगे। तो इस पर अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करेंगे। आई होप अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस, तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।